हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको सर्दी खांसी ज़ुकाम के लिए एक औषधि उपचार बताएंगे जो बहुत लाभकारी है। आइए उसकी सामग्री देख लेते हैं। देखिए, आपको सामग्री दिखाते हैं। ये हमने चार पांच इलायची ली है और ये थोड़ा आटे का बूट लिया है, 2-3 चुटकी, और ये लौंग, अदरक, काली मिर्च, सौंफ और 2-4 ये दालचीनी के गुड़ और सेंधा नमक और 1 गिलास पानी। अब हमें इसे लोहे का तवा ले लिया है हमने और इस पे 1 गिलास पानी डाल दिया और इसने ये गर्म हो रहा है। इतने हम ये मसाले थोड़े थोड़े पीस लेते हैं। देखिए, ये हमने पीस के डाल दिया है यहाँ पे और अब इसे उबालेंगे, स्लो गैस पे उबालेंगे और जब तक कि इसका चौथाई भाग ना रह जाए तब तक हमें इसे उबालना है, बिल्कुल स्लो गैस पे। इसे उबालने में 15-20 मिनट का टाइम लगेगा। देखिए, यहाँ पे पक रहा है और इसे जब तक पकाना है बिल्कुल पानी 2 घूंट 3 घूंट ना रह जाए। और देखो, ये पक चुका है और हमें जितनी पानी की ज़रूरत है इतना बच चुका है। ये बिल्कुल तैयार है काढ़ा हमारा। और हमें इसे रात को पीना है क्योंकि इसके ऊपर से हमें कुछ नहीं खाना पीना। अब इसे हम छान लेंगे। ये देखो, हमने ये छान लिया है। देखिए, ये बिल्कुल कलर चेंज हो गया है और हम इसे पी लेंगे।